टूथब्रश, तुम इतने दुखी क्यों हो? सबसे ज्यादा जिंदगी तो मेरी खराब है। मेरे साथ इंसान कितना अत्याचार कर रहा है। अच्छा, तुम्हारी जिंदगी ज्यादा खराब है? कैसे, बताना जरा। इससे बहुत ज्यादा खिलवाड़ होते हैं, कभी इधर करते हैं तो कभी इधर करते हैं तो कभी इधर करते हैं, जिससे मेरी गर्दन टूट गई है और हमेशा दर्द बना रहता है। और छोटा करते हैं तो कभी बड़ा करते हैं, कभी छोटा करते हैं तो कभी बड़ा करते हैं। इससे तो मेरे पैर की हड्डी भी टूट गई है, मैं जैसे चल भी नहीं पाता हूँ। छोटे बच्चे हैं ना, वो तो मेरे अंदर लकड़ी घुसा घुसा के रोकने की कोशिश करते हैं। ये देखो मेरी आंख में कितना तकलीफ हो गया है। अब मेरी भी सुनो। सब लोग अपने गंदे गंदे दांत मुझसे मेरे से साफ करते हैं, बदबूदार। चलो ये छोड़ो, जरा सा मेरे बाल अगर पैर में ब्रश के तो डाई लगाने के काम में लाते हैं। मैं बहुत परेशान हो चुका हूँ और कुछ नहीं तो फटे पैजामे में नाल डालने के काम में लाते हैं। इतनी बुरी हालत हो गई है मेरी।